अरे बाप रे बाप, वाह कितनी सारी कैंडी है, फटाफट से तोड़ लेती हूँ। अरे कितना अच्छा लगता है, आज तो मजा ही आ गया। अरे यार ये कैंडी कितनी गंदी लगती है। चलो एक काम करती हूँ, उसे बर्फ में डाल देती हूँ। अब राजू के दुकान जाके राजू को उल्लू बना के सबसे महंगी कैंडी ले लूंगी। अरे यार राजू, ये देखो तुमने कैसी कैंडी दिया है, मेरा तो दांत ही टूट गया है। अरे यार मैंने कब कैंडी दिया था तुझे? वैसे मेरी दुकान की कैंडी तो बहुत ही अच्छी होगी। अरे यार ऐसा है तो तुम खा के देखो, मुझे तो पूरा के पूरा पत्थर दिया है तुमने। अरे यार सुनो, पहले इन बच्चों को कहो कि हमारी वीडियो लाइक सब्सक्राइब करे। अरे हाँ, हमारे दोस्त बहुत अच्छे हैं। तुम देखना किसे लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में किस तरह लाल से दिल भेजते हैं। अरे हाँ ठीक है, मैं देखता हूँ। अरे यार मेरा तो दांत ही टूट गया। अरे यार मर गया। अरे अब मैं महंगी कैंडी को घर लेके जाऊंगा।